अस्सलाम वालेकुम। आज दिन की शुरुआत होती है एवा के साथ। एवा बहुत सताया था, देन हम लोग का ब्रेकफास्ट वगैरह दे दिए, फिर हम भी हमारा ब्रेकफास्ट कर लिए। देन हनी बनी कॉमेडी वीडियोस, शॉर्ट्स, कार्टून देखिए, चाइल्डहुड कार्टून। देन पेप्सी पी एंड जोहर की नमाज़ पढ़ी। आजकल क्यों नहीं गर्मी में पिंपल्स बहुत ज़्यादा आने वाले, बिकॉज लाइक दिस पिंपल्स बहुत ज़्यादा हो रहे। तो मैंने एक होम रेमेडीज़ के साथ शेयर करना चाहती हूँ। एक बॉल ले लीजिए, देन ऐड हनी एंड टर्मरिक, हल्दी, देन मिक्स एंड अप्लाई ऑन योर पिंपल्स एंड वॉश। मैं तो आपको सजेस्ट करूँगी 1 वीक में 2 टाइम्स करें। देन कोई के साथ कहते हैं व्लॉग ख़त्म होते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तक ले बाय।